बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर मोहम्मद फ़याज़ गुल, कंसल्टेंट न्यूट्रो मेडिसिन। आज हम आपके लिए मुतारिफ़ करवा रहे हैं एक बेहतरीन कफ सिरप यानी खांसी का शरबत, जो कि बलगमी खांसी और खुश्क खांसी दोनों में बेहतरीन काम करता है। बच्चों और बड़ों का पसंदीदा इसलिए है कि ये फ्लेवर भी बहुत बेहतरीन है। तो आप ज़रूर आजमाइएगा एतमाद के साथ। मैंने कई पेशेंट्स को ये रेकमेंड किया है और आपको भी एडवाइस करता हूँ।